हेलो एंड वेलकम दोस्तों, मेरा नाम विश्व प्रताप सिंह। मैं आपका स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल टैग स्माइली में। तो दोस्तों, आज मैं आपसे बात करने वाला हूं एक छोटे से टॉपिक पे, जिसमें कि आज मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने एक किसी भी बीच के वीडियो के या फिर MP3 सॉन्ग के बीच से कोई रिंगटोन, कुछ लाइंस, मन पसंदीदा लाइंस को आप निकाल करके अपनी रिंगटोन के तौर पे लगा सकते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि कुछ लाइंस, किसी सॉन्ग के बीच से लाइन उनको पसंद आ जाती है और वो उनको अपनी रिंगटोन के तौर पे लगाना चाहते हैं, बट उनके पास कोई आइडिया ना होने के कारण वो उसको नहीं लगा पाते। तो यही बताऊंगा मैं आपको इस वीडियो में कि कैसे आप किसी भी वीडियो के या फिर किसी भी MP3 सॉन्ग के बीच की कुछ लाइंस को काट करके उनको अपनी रिंगटोन बना सकते हैं। तो चलिए, वीडियो को लगातार देखते रहिए, वीडियो को स्किप ना कीजिए। और पहली बार अगर आप हमारे चैनल पे विजिट किए हैं तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, और हमारे नीचे आप इनबॉक्स में कोई कमेंट दे सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, ना करूँगा मैं आपको बोर, ना दूंगा आपको गाली, और आप देख रहे हैं हमारा चैनल टैग स्माइली। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सॉरी फ्रेंड्स, वीडियो में सॉन्ग नहीं दे सकता, नहीं तो मेरे वीडियो में कॉपीराइट लग सकता है फ्रेंड्स। ओके।